आई नो, ये बात आप लोगों ने भी नोटिस की होगी कि कुछ गर्ल्स के आउटफिट बिल्कुल सिंपल होते हैं लेकिन फिर भी वो बहुत ज़्यादा क्लासी एंड डिसेंट लग रही होती हैं। वेल, इट्स नॉट ऑलवेज अबाउट एक्सपेंसिव क्लोथ्स, इट्स अबाउट हाउ यू स्टाइल देम। सो टुडे आई एम शेयरिंग सम स्टाइलिंग टिप्स दैट इंस्टेंटली मेक योर आउटफिट मोर पुट टुगेदर। सो टिप नंबर 1 इज दैट आपका ड्रेस वेल प्रेस्ड होना चाहिए। अगर वो रिंकल फ्री ही ना हुआ तो आपकी ओवरऑल लुक मेसी दिखाई देगी। टिप नंबर 2 इज दैट कीप योर हेयर्स नीट। जब आप अपने बालों का अच्छा सा हेयर स्टाइल बनाओ कि आपका आउटफिट खुद ब खुद अपग्रेड हो जाएगा। टिप नंबर 3 इज दैट वेयर सिंपल एक्सेसरीज जैसे कि ईयर रिंग्स, वॉचेस एंड ब्रेसलेट्स। टिप नंबर 4 इज दैट डोंट वेयर एवरीथिंग एट वंस। अगर आपका आउटफिट पहले ही बहुत ज्यादा प्रिंटेड है तो आपको हैवी ज्वेलरी अवॉइड करनी चाहिए। टिप नंबर 5 इज दैट डोंट इग्नोर ग्रूमिंग जैसे कि मॉइस्चराइज लिप्स, क्लीन शूज एंड क्लीन नेल्स। सो गाइस, ये थी आज की छोटी सी स्टाइलिंग वीडियो। अगर तो आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आपने मुझे कमेंट्स में बताना है, मैं और डिटेल्ड वीडियो इस पर बनाऊंगी। एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।